हेलो एवरीवन। सो भाई लोग, मेरी बाइक में बहुत टाइम से एक प्रॉब्लम आ रहा था। इसमें मीटर में जो एक लाइट होती है इंजन की, MIR लाइट बोलते हैं उसको, वो फ्लक्चुएट कर रही थी। तो आई गेस 3-4 महीने प्रॉब्लम रहा। मेरी बाइक में 3-4 बार SOP फॉलो हो चुकी है जो इनकी एनफील्ड की रहती है, बट कुछ नहीं हुआ। एंड में जो सोल्यूशन निकला वो सिर्फ इतना सा था, मीटर चेंज हुआ। मीटर में ही कुछ प्रॉब्लम थी, सब वायरिंग चेक हो गई, रिले चेक हो गई, किसी में कुछ प्रॉब्लम नहीं था। सिर्फ मीटर में ही कुछ प्रॉब्लम आ रहा था जिससे ठीक हुआ। मीटर चेंज हो गया वारंटी में, उससे ही ठीक हो गया। थैंक यू।